क्या आपको पता है कि कैलाश पर्वत में गुफा थी जिसमें से चीखे और चिल्लाने की काफी आवाजें आती। उस गुफा में किसी को भी प्रवेश की अनुमति नहीं थी, स्वयं महादेवी को भी नहीं। उस गुफा के द्वार पे स्वयं नंदी पहरा देते और उस गुफा में महादेव ध्यान करते। उन्हें और चीखे और चिल्लाने की आवाज से काफी पीड़ा होती। जब माता सती को उस रहस्यमय गुफा के बारे पता चला तब उन्होंने महादेव से पूछा, स्वामी आप तो स्वयं त्रिकालदर्शी हैं, वर्तमान भूत भविष्य सब आपके हाथों में है, फिर आप इन आत्माओं को पीड़ा से मुक्त क्यों नहीं करते? तब महादेव कहते हैं, इन आत्माओं को पीड़ा में देखकर स्वयं मुझे तकलीफ होती है, लेकिन मैं यह नहीं कर सकता। तब माता सती महादेव से काफी जिद करती है। तब महादेव बताते हैं कि वह चीखे और चिल्लाने की आवाजें आपकी ही है। जब आपने अग्नि समाधि ली थी तब आपके शरीर की जो यातनाएं हुई वह वही पीड़ा है। माता सती ने 108 बार अग्नि समाधि ली थी। तब तक महादेव ने उस गुफा में माता का लाखों सालों तक इंतजार किया।